हेलो दोस्तों, बिल्कुल नया ट्रैक्टर है 2021 मॉडल और इसका पंप बैठ गया है। इसका पंप का एलिमेंट चेंज कर रहे हैं सरदार जी। बिल्कुल नया ट्रैक्टर है, खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इधर ही कैलिब्रेशन और सेटिंग हो जाएगी। ये नए प्लंजर हैं, ये डिस्पोजल प्लंजर, ये चले हुए प्लंजर है दोस्तों। देखिए इनकी कंडीशन देखिए, यहाँ से डाउन हो गया, या ऐसे तेल बढ़ता है और ऐसे कम होता है। 150 F102। होल्डर नया और डिस्क वाशर भी नई। नया ट्रैक्टर है, पंप डाउन हो गया, डीजल की क्वांटिटी अच्छी नहीं थी तो इसीलिए डाउन हो गया। रैक को बराबर करना पड़ता है। तो दोस्तों एलिमेंट फिट हो चुके हैं, अब इसकी डिलीवरी सेटिंग करेंगे। डिलीवरी इसकी आवाज़ से सेटिंग होगी। ये पाइप एक एक करके खोलेंगे, स्टार्ट करके जिसका तेल कम हो, जिस खोलने से आवाज़ सेटिंग होगी उसका तेल कम कर देंगे, और जो खोलने से आवाज़ नहीं सेटिंग तो उसको तेल बढ़ाएंगे। इसकी डिलीवरी ऐसी सेटिंग होती है, तो आवाज़ देख के करें।